मेरी परिणीता, कल की रात नागिन से डसने को तैयार थी मुझे। जाने किस बात पर खिसियाई एकदम बौराई से घूम रही थी। मेरे और तुम्हारे बीच के पसरे सन्नाटे को चीरती हुई डराए जा रही थी मुझे। शायद उस खामोशी से बैर है उसे, जो तुम्हारे जाने के बाद मेरे मन में पसरी रहती है अपना घर बनाकर। पता है, जैसे मुझे तुम्हारे पास किसी और का होना हमेशा से खलता था, खटकता था। शायद वैसे ही मेरे पास की खामोशी उसे भाती नहीं, सौतन सी लगती है उसे। याद है तुम्हें, जब कभी भी तुम्हारी आंखों से दर्द बहते थे, मैं झट से अपनी हथेलियों में उसे भर कर कहता था कि गीत है मेरे, अनमोल गीत, इन्हें बहा कर यूं ज़ाया न करो। और इस बात पर तुम्हें मुझे गले से लगाना, अंदर से झकझोर देता था। अपनी किस्मत पर इतराता था मैं, बस बताता नहीं था तुम्हें। तेरी बिछुए सा भारी भारी मेरा मन लगता नहीं अब, हर पल बहुत वजनदार लगता है तुम्हारे बिना। तुम्हारा मेरी छेड़खानी पर हथेलियों से अपनी मुंह को ढककर शर्माना, खामोशी से हलचल मचा जाता था। घंटों पसरी रहती थी ये हलचल भरी खामोशी मेरे दिल के घर आंगन में। परिणीता, और ये बात तुम बखूबी जानती हो ना परिणीता, मैंने एक बात बताई नहीं जिसे अब बताए बिना रहा नहीं जाता। तुम्हारा वह नहाकर अपनी काली लटों को अपने गालों से अलग ना करना, और उनमें से बूंद बूंद पानी का टपकना, हर बूंद में गीत छुपे होते थे, हजारों मधुर संगीत, अप्सरा सा एहसास, कोमलता और निश्चल पवित्रता का एहसास। उन टपकती बूंदों में न जाने कितने गीतों को पाया था मैंने, कितने ही नगमे, ना जाने कितनी ही गज़लें गढ़ी थी मैंने उन दिनों, जब तुम्हारी उन लटों से टपकती बूंदों से लालायित हुआ करती थी। तुम क्या गई, मानो सब गीत रूट से गए हैं, बेड़ियां सी पड़ गई हैं। अल्फाजों में बंद संदूक सा पड़े पड़े जंग खा रहा हूँ, गल रहा हूँ मैं भीतर ही भीतर। सच कहूँ, तुम्हारी बातों से, तुम्हारी हंसी, तुम्हारी शरारतों से ही गुलजार था ये घर मेरा। हर चीज़ खुश थी, हर पल चहकता था और हर पहल महकता था। आज भी याद है मुझे, दिन भर जो शब्दों को कमा कर लाता था मैं, तीसरे पहर तुम्हारा बेसब्री से मुझसे वो सब छीनकर, उसे गीतों की माला में पिरोकर, अपने पाँव में घुंघरू की तरह पहनकर, तुम्हारा इतरा इतरा कर पूरे घर में मचलना बहुत भाता था मुझे। हर रोज़ ज़्यादा शब्द कमाकर तेरे दामन में डालना चाहता था, क्योंकि उन्हीं से तुम इतरा कर पूरा घर रोशन करती। बड़ा स्वार्थी सा मन हो जाता था तुम्हें सोचकर, जिद्दी और थोड़ा पागल सा। मोटे मोटे जाले से पड़ गए हैं चारों तरफ, यादों की धूल की परत पड़ गई है, इस मकान को डरावना बना दे रही है। आकर क्यों नहीं इस मकान को वापस घर बना दे रही हो परिणीता? ऐसी भी क्या नाराज़गी अपने देव से? परिणीता, तुम तो प्यार की मूरत हो,
ऐसे कैसे अपने देव को जर्जर होते देख सकती हो तुम, अपने उन गीत भरी निगाहों से जिनमें सिर्फ प्यार ही प्यार बसता था। अपने देव के खातिर आकर वापस रोशन कर दो, गुलजार कर दो देव और परिणीता के प्यार के उस ताजमहल को जिसे हम घर कहा करते थे। तुम्हारे इंतजार में सिर्फ और सिर्फ तुम्हारा देव।